क्या आप सूखी खांसी से परेशान हैं? क्या आपके बलगम हो गया है जिसके कारण आप बहुत परेशान हैं? क्या आपको भी बहुत पुरानी खांसी हो चुकी है? अगर पाना चाहते हो इन सभी समस्याओं से छुटकारा तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो को एंड तक देखते रहें क्योंकि दोस्तों अधूरी जानकारी आपके लिए घातक साबित हो सकती है। अगर आप हमारे देसी नुस्खे चैनल पर नए हैं तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप ऐसी और समस्याओं से छुटकारा पा सके। दोस्तों आपको याद होगा कि जब हम छोटे थे तो हमें जब कभी भी खांसी जैसी समस्या आती थी तो हमारी माँ या दादी माँ एक वैद्य के पास जाकर चूरन लाकर हमें चटाया करती थी और तुरंत हमारी खांसी छू मंतर हो जाती थी। दोस्तों आज हम आपके लिए वही चूरन लाए हैं जिससे कि आपकी इन समस्याओं से छुटकारा पाया जा सकेगा। आइए दोस्तों बात करते हैं चूरन को बनाने की। इस चूरन को बनाने के लिए हमें जो सामग्री चाहिए वो है 160 ग्राम धागे वाली मिश्री, 80 ग्राम तवाशीर और उसके बाद 40 ग्राम मघा लेंगे, फिर 20 ग्राम छोटी हरी इलायची जिसके हमें सिर्फ बीज ही चाहिए। आखिर में दोस्तों हमें चाहिए 10 ग्राम दालचीनी। अगला स्टेप है इसे बनाया कैसे जाएगा। पहले सभी इंग्रेडिएंट्स को बारीक पीस लें और एक खाली बर्तन ले लें और फिर एक एक सामग्री को उस बर्तन में डाला जाएगा। सबसे पहले हम दालचीनी इस खाली बर्तन में डालेंगे और उसके बाद बारी आएगी इलायची के पाउडर की। फिर इन दोनों को आपस में अच्छे से मिला लें। उसके बाद हम ऐड करेंगे मखा, फिर तवाशीर डालकर एक बार फिर से अच्छे से मिलाया जाएगा। अंत में दोस्तों हम लेंगे मिश्री, फिर मिश्री डालकर इन सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिला लें। तो दोस्तों ये खांसी को दूर करने के लिए हमारा पाउडर तैयार हो चुका है। अगला स्टेप है इससे खाया कैसे जाएगा। दोस्तों बच्चे बीमारी में दवाई खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते, लेकिन ये पाउडर एक बार अगर बच्चों ने खा लिया तो ये बार बार मांगेंगे क्योंकि ये खाने में अधिक स्वादिष्ट होती है। दोस्तों 5 साल के कम उम्र के बच्चों को सिर्फ 1 चुटकी और 5 से ज्यादा उम्र के सभी लोगों को 2 चुटकी का इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों सुबह खाना खाने से पहले और रात को खाना खाने से पहले जितनी मात्रा में हमें ये चुटकी चाहिए उतनी ले लें और उसमें आधा चम्मच शहद मिलाकर तकरीबन 15 दिनों तक ऐसे ही चाटते रहें। लगातार इस्तेमाल करने से हमारी पुरानी से पुरानी खांसी, बलगम वाली खांसी और खांसी से संबंधित सभी बीमारियों से छुटकारा पाया जा सकता है। अंत में हम बात करेंगे परहेज की। दोस्तों जब हमें कभी भी खांसी जैसी समस्या हो तो हमें तली चीजों से परहेज रखना चाहिए। खट्टी चीजों का इस्तेमाल भी नहीं करना चाहिए। दूध, पनीर, इन सभी चीजों से हमें परहेज रखना चाहिए ताकि हम जल्द ही खांसी जैसी समस्याओं से छुटकारा पा सके। तो ये थी दोस्तों खांसी से जुड़ी हुई कुछ अहम बातें। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों अपने दोस्तों, मित्रों और रिश्तेदारों के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि वो सभी इन समस्याओं से छुटकारा पा सके। अगर आपको भी किसी समस्या का समाधान चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं। हम वीडियो के माध्यम से आपकी उस समस्या का हल बता देंगे। तो दोस्तों मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, नए नुस्खे के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।